शीत दिन आसिले सर्दी हेबार भय थाए। ऋतु परिवर्तन हेले शरीर उपरे मध्य प्रभाव पड़ी थाए। शीत दिन रे किछि लोकंकु काश होइथाए। से सुखिला काश होइथाउ किंबा कफयुक्त काश होइथाउ। जदि आपनको लागुची छाती धरिची कफ बाहर को बाहरु नहीं, छाती रे कफ भरी रही, कफ कारण जदि आपनको गला बसीगलानी, ज्वर आसुची, तेबे एही उपचार निश्चिंत भाव करंतु। आसंतु आजिर एही घरोई उपचार किपरि करिवे एवं एहार व्यवहार केउ बଳି भाबरे करिवे। जदि आपनको लागुची आपनको सुखिला काश हेउछि, कमु नाही, तेबे चिमुटाए हळदी गुंड नियंतु एवं एहाकू निज गलारे जाकी धरंतु। धीरे धीरे एहाकू खाआंतु। आपण जेते समय पर्यंत एहाकू धीरे धीरे चुषिबे, मने रखंतु व्यस्त होई एहाकू चुषिबार कोनोसी आवश्यकता नाही। यह जेतेबेले धीरे धीरे आपणकर गला को जीव, यह सेतेबेले धीरे धीरे ठीक हेबारे लागिबो। हळदी रे एंटीबैक्टेरिया गुण रही थाए, जहा आपणक गला को ठीक करिबारे अनेक सहाय्य करिथाए। एहा द्वारा आपणक काश मध्य बंद होई जिवो। एहाकू व्यवहार करिबा परे मते जदि आपणको पुणी थरे काश हुए, तेबे एहाकू पुनर्बार करंतु। एमितिरे तो थरे प्रयोग करिबा परे आपणको बहुत आराम मिलिबो, किंतु आपणको काश बंद हेबा पर्यंत एही उपाय करिबाकू पड़िबो। दिनकू 4 ରୁ 5 थर एहाकू करि परिबे। देखिबे आपणको सुखिला काश संपूर्ण भल होई जिवो। तेबे जदि आपणको कफयुक्त काश होई थाए, आपणको दरकार हेबो अदा रस। अदा रस नहीं सेथिरे 1 चामच महू मिसाई दियंतु। एहाकू आपण पान करिबा द्वारा आपणको गला को आराम मिली थाए। यह द्वारा आपणको छाती को मध्य आराम मिली थाए। एथिपाई एही उपचार को निहाती भाबरे व्यवहार करंतु। आशा करछु दर्शक बंधु आमर ए भिडियोटी आपनको भल लागिथिबो। एही भली भिडियो आपण देखिबा को चाहुचंती ताहले आम चैनल को सब्सक्राइब करंतु। जदि भिडियोटी आपनको भल लागिला गोटे लाइक करंतु। आ जेउ बंधु माने आम चैनल को सब्सक्राइब करिसंती सेमानकु धन्यवाद।